नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने लैपटॉप से रैम को कैसे हटा सकते हो या फिर रिमूव कर सकते हो, है ना। तो यहाँ पर सब ध्यान से देखिएगा। तो आप इसको ज़बरदस्ती ऐसे खींच के नहीं निकाल सकते। यहाँ पास ये है, अगल बगल से यहाँ पास ये जो है बीच में ये स्टिक है ना। तो इसको आपको क्या करना है, जो अगल बगल में एक स्प्रिंग टाइप का लगा हुआ है ना, जो इसको दोनों साइड से पकड़ा हुआ है। तो आपको इसको जैसे ऐसे पकड़ के ऐसे साइड करना है, और जो साइड करने के बाद ये अपने आप ही यहाँ से ऐसे निकल जाएगा। आपको कोई ज़बरदस्ती ऐसे खींचने की ज़रूरत नहीं है, ताकत लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगल बगल में जो स्प्रिंग है उसको बस आपको साइड करना है, जैसे मैंने किया। और लगाने के लिए जस्ट ऐसे करना है आपको, ऐसे जस्ट डालना है और ऐसे आपको प्रेस कर देना है, ऐसे दबा देना है। और दबाने के बाद ये फिर से अपने आप ही इसमें स्टक हो जाएगा, है ना। तो कुछ इस तरीके से आप अपने लैपटॉप में रैम को रिमूव और फिर से लगा सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब।